दोपहर में बदला मौसम, जिला मुख्यालय में बारिश, सलबाह में गिरे ओले। मंगलवार को दोपहर 2 बजे के बाद से मौसम में बदलाव देखने को मिला। आसमान में बादल के बाद कई स्थानों में बूंदाबांदी हुई। जिला मुख्यालय में 0.3 mm बारिश दर्ज की गई। इसके साथ ही घुघरी तहसील मुख्यालय में बारिश एवं ग्राम सलबाह में और आसपास गांवों में बारिश के साथ ओले भी गिरे। मौसम बदलने से शाम को मौसम में ठंडक रही।